अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज का वीडियो देखें और लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आज का वीडियो है डैन ईसुज़ू। ये स्टार्ट नहीं हो रहा है, इसको चेक करेंगे, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। बैटरी सब सही है, पहले स्टार्ट कर देते हैं। बिस्मिल्लाह। क्या रे? स्टार्ट करो। इसका स्टॉपर चेक करेंगे नीचे जाके। वो करंट छोड़ेगा नहीं ना, वो अभी खींच के रखा होगा। गमारा उठा दो नजरा, कैबिन उठा दो, उठा दो कैबिन, नहीं कैबिन कैबिन ये उठा दो गमारा। अभी ये स्टॉपर का पीस खोल के इसमें करंट चेक करेंगे। देखिए पीस निकाल दिया हूँ। अभी इसका करंट चेक करेंगे। टेस्टर को पहले अर्थ में लगा देते हैं। स्विच ऑन है ना नजीरा? देखिए सब पिन में चेक कर दिया हूँ, लेकिन करंट नहीं आ रहा। करंट ही नहीं आ रहा है। अभी फीसा स्टॉपर में लगा के रख देते हैं। अभी इसका फ्यूज चेक करेंगे पहले। अभी केबल स्टॉपर में होगा। देखो ये स्टॉपर टाइट है ना, ये अभी ये निकालेगा ना, वो चालू हो जाएगा। ये केबल हटाएगा तो, लेकिन अभी देखता है इसमें ना, फ्यूज देखता है सब। केबल जॉइन हो गया क्या? वो स्विच ऑन में केबल फ्री रहना चाहिए, लेकिन अभी टाइट है इसलिए स्टार्ट नहीं हो रहा है। अभी फ्यूज इसका सही है कि नहीं है चेक करेंगे। स्विच ऑन है ना? देख अभी तोड़ दिया। ये वाला फ्यूज देखिए, यही फ्यूज कनेक्शन कर रहा है। अभी स्टार्ट करो, छोड़ दिया अभी। अभी स्टार्ट करो। बंद करो स्विच में, बंद करो। बंद नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। हो गया ना? देखिए ये फ्यूज का मसला है। ये तिजारी डालना ना, ये देखा ये कहाँ से पकड़े गया, टेढ़ा हो गया। तिजारी आज भी डाला होगा, स्पेयर नहीं है ना। तुम इसमें एक डाल दो ना यहाँ, ठीक है? ये फ्यूज सही है, लेकिन ये लंगड़ा जैसा टेढ़ा हो गया है। तार नहीं चाहिए, फ्यूज सही है, वो तिजारी है ना, 2 नंबर है। तार वाला नहीं चलेगा। अभी स्टार्ट करो, स्विच ऑन करो, स्टार्ट करो। बिस्मिल्लाह।
करो। सही है, ऑन करो। सही। बंद करो। हो गया। इधर फ्यूज एक डाल दो। हाँ अच्छा वाला देखो इधर, ये फ्यूज फ्यूज है ना, असली वाला डाल दो। ये इधर का निकाल के इधर डाल दिया हूँ मैं। ठीक है, वो भी कुछ लाइट का है ना। गाड़ी काम करो, स्टार्ट होना चाहिए, बाकी और कुछ हो नहीं फ्यूज लेके आ जाओ, एक एल्बा लेके उधर भी एक डाल दे, वो तार लगा दिया हूँ मैं। एक मिनट इधर थोड़ा टाइट करता है शंभू। अभी स्टॉपर का फ्यूज फिर निकाल के चेक करेंगे कौन सा तार में करंट आ रहा है, देखते हैं। पहले नहीं आ रहा था करंट, फ्यूज का प्रॉब्लम था। देखो टेस्टर को अर्थ में लगा दिया हम। ये ब्लू वाइट कलर का है। देखिए अभी करंट आ रहा है, सही है। देखिए अभी लाइन सही है, करंट आ रहा है। इसका तार देखे ब्लू वाइट कलर का है। अभी फीशा लगा देते हैं स्टॉपर मोटर पे। देखें मोटर अभी सही काम कर रहा है। हाँ जरा स्टार्ट करो। बंद करो। सही है, देखिए सही हो गया है। इंशाल्लाह आज का वीडियो इतना ही है। वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।